Switches don't leave, honey. Okay, we won't do anything. You keep it the way it is, right? Yeah. Okay, so it's Shyam Chandra 2019 और आप दोनों के कॉस्ट्यूम जो है वो एकदम मिनचैक लग रहे हैं. इसका मतलब कुछ अच्छा होने वाला है अंदर. कुछ बताइए क्या करने वाले हैं और क्या-क्या प्लान्स हैं उसके बारे में. हाँ, चार गानों पे परफॉर्म करने वाले हैं हम. शुरुआत इनसे की जाएगी और फिर मैं आऊँगा स्टेज पे. और जो कि हमारे जो कॉस्ट्यूम है, आई थिंक सो, अगर आप वो देखोगे तो कुछ गेस इट्स प्रीटी ऑब्वियस कि इट्स मोर ऑफ लाइक गुजराती, तो वैसे ही कुछ होगा. करेक्ट. सो चोगाड़ा, आई थिंक सो, या दैट्स अ सॉन्ग, या वी डांसिंग ऑन. Okay. नथिंग इन पर्टिकुलर. आई थिंक सो जो सारे हिट गाने हैं बॉलीवुड के, उसी पे सारे लोग डांस कर रहे हैं. लकीली वी एक्चुअली गॉट सम सॉन्ग्स विच वी पर्सनली लाइक, तो उस बात की खुशी है हमें. क्रिसमस और न्यू ईयर दोनों ऑन द वे है. क्या प्लानिंग्स कर रखे हो उसके लिए और क्या पार्टी करते हैं? आई लव क्रिसमस. वी लव क्रिसमस. करेक्ट. यस. प्लम केक्स. प्लम केक्स, या वी लव इट. वाइन, प्लम केक्स एंड क्रिसमस ट्री. पता नहीं अब मैं घर लाऊ नहीं लाऊ वो नहीं पता. मेरी माँ पता नहीं कैसे रिएक्ट करेगी. बट जब मैं छोटी थी तब माई डैड यूज़ टू गेट क्रिसमस ट्री, तो वो मेमोरी है. इसलिए क्रिसमस हमेशा खास रहा है. वी विश यू मैरी क्रिसमस एंड हैप्पी न्यू ईयर 2019. Okay, Sunam, so the celebration has already begun for New Year. Shyam Chandra ka jo celebration hai uske bare mein kya kehna chahiye? Jo celebration hai, ye main kai logon ke sath kar raha hu, jaise ki Dheeraj Dhupar, Arjun Bijlani and Bharti. I'm really excited to actually meet Bharti because it's been a very long while for me that I have actually met her. After the wedding I couldn't meet her, so I'm really excited. And this event is actually Shandar because I'll be performing and everybody will be performing. We are performing with that like positive heart for everybody because it's a new, like, old year is ending and it's a beginning of a new year. So it's a gift, it's a small token from AnTV, from us, that Happy New Year and Merry Christmas. Okay, आपका costume काफी ढिंचैक लग रहा है, smart लग रहे हैं आप. तो उसके हिसाब से कौन से गाने पे perform कर रहे हैं जिसके बारे में? See, my costume is actually like very blingy, so song has to be blingy. So the first song is High Rated Gabru, second song is Urvashi, and third song is Bomb Diggy Diggy Bomb. And really looking forward to it because it's a solo performance, so थोड़ा pressure है. With the boys, girls and everything. But really looking forward to actually do Harshal Sir's choreography because unki choreography bahut hi interesting hoti hai and I'm guessing ki maine actually bahut practice ki hai. I'm hoping ki unko achhi lage performance, audience ko achhi lage because it's actually like a gift from us. So okay,
ओके सनम, अगर एक वर्ड में या एक लाइन में आपको 2018 डिस्क्राइब करना करने के लिए कहा जाए तो वो क्या होगा? Actually, 2018 has been for me because it's been a little slow, but I'm really looking forward to 2019 because mere kuch naye projects aa rahe hain and I'll be coming on television and I'll be performing for my audience, for my people who have been like following me and like supporting me since like throughout the years. So unke liye ek choto sa gift hai, ya gift nahi, main information de raha hu ki yes, there's a new show coming up, so please watch out for that as well. Okay, new year resolution kuch apne soch ke rakha hai abhi tak? See, since the beginning, I've been trying to stay fit, stay healthy, and like live like a healthy life. Because वैसे वैसे गाड़ियाँ और ये सब आ ही जाएगा. Happiness is also in like being fit. अगर इतने सारे पैसे होंगे और वो सारे पैसे हॉस्पिटल में जा रहे हैं तो फ़ायदा नहीं है ना. So either like be fit, save your money, and just start living like a healthy life, a balanced life. And yeah, my resolution will be like to be a morning person. I really want to wake up like 6, 7, 8, 9 type, so that 2019 is actually like a morning year for me. It's like a beginning, so hopefully. Okay, क्या plannings करके रखे Christmas और New Year के लिए? See, मैं ना बहुत ही घरेलू इंसान हूँ. मैं I would love that my close friends should come at home. I will cook for them. We'll chill. We'll party. We'll have a drink and we'll just talk about old years which have the past and everything. So really looking forward to 2019. Spending 2019 morning, night with my close ones. Possibly like not partying because it's too loud and everything. But hopefully like a house party would do. So probably yeah. Okay, Sanam, आपके fans जरूर एक glimpse देखना चाहेंगे आज के performance का, तो एक step हो जाए. ठीक है. Okay. Ready? Ready? Oh, Vasi, take it easy. Oh, Vasi. Happy New Year and Merry Christmas to everybody who's watching us right now. Happy, be safe, be healthy, stay fit, do not disrespect anybody. अपने बड़ों का आदर कीजिए, अपने छोटों का ज़्यादा आदर कीजिए, बिकॉज दैट्स व्हाट दे लर्न. एंड चीयर्स. थैंक यू. सेलिब्रेशन हैज ऑलरेडी बिगिन. न्यू ईयर 2019 का सेलिब्रेशन चालू हो गया. शाम शानदार. क्या कहना चाहेंगे आज के सेलिब्रेशन के बारे में? गुड यार, आपने बहुत अच्छी बात बोली कि 2019 का सेलिब्रेशन स्टार्ट हो गया है. यस, वेल इन एडवांस. आई एम रियली हैप्पी टू बी हियर विद सच वंडरफुल एंड ब्यूटीफुल पीपल अराउंड एंड एवरीवन इज लुकिंग ग्रेट, परफॉर्मिंग ग्रेट. सो आई एम रियली हैप्पी एंड एक्साइटेड टू बी हियर टुडे बिकॉज मैं इतने अच्छे गानों पर डांस कर रहा हूँ, इतने अच्छा एक्ट है मेरा, बॉयज एक्ट, लॉट ऑफ मस्ती, धमाल एंड ऑल. सो आई एम रियली हैप्पी टू बी. कौन से गाने पर डांस? मेरे तीन सॉन्ग्स हैं यार, विच इज टोटली बॉयज एक्ट. वन इज दिल चोरी साडा हो गया की करिए एंड देयर टू सॉन्ग्स, वन इज कमरी एंड इज मिलेंगे. सो विच इज द सॉन्ग्स आर रियली ग्रेट, फुल ऑफ एनर्जी. सो आई टोटली लव द परफॉर्मेंस. ओके, अगर हम आपसे जानना चाहेंगे तो 2018 एक वर्ड में आपके लिए इट वाज अ ब्लेसिंग. आई फील ब्लेस्ड. या 2019 के लिए एनी रेजोल्यूशंस? नो रेजोल्यूशंस यार, बिकॉज़ आई डोंट, आई थिंक विद गॉड ग्रेस, यू नो, आई जस्ट वांट एवरीवन अराउंड मी टू बी हेल्दी, इन गुड, यू नो, हेल्थ. एंड आई वांट एवरीवन टू बी हैप्पी अराउंड मी. एंड वर्क वाइज आई वांट टू डू ग्रेट वर्क. से आई एम ऑलरेडी डूइंग करंटली, आई वांट टू डू बिगर थिंग्स. आई वांट टू डू बॉलीवुड फिल्म्स, आई वांट टू गेट इन टू वेब स्पेस ऑल्सो, आई वांट टू डू टी वी सीज ऑल्सो विद गुड डायरेक्टर्स, विद गुड स्क्रिप्ट, गुड प्रोडक्शन हाउसेज. एंड दैट्स इट.
यार माई वाइफ इज़ नॉट अराउंड दिस मंथ शी इज शूटिंग फॉर समथिंग इन मथुरा एंड बट आई होप दैट सेंटा विल ब्रिंग हर टू मी ऑन 25th सो दैट वी कैन सेलिब्रेट क्रिसमस टुगेदर सो अभी तो यही विशेष सेंटा से कि 25 तारीख को उसकी छुट्टी हो जाए उसको थैली में डाल के यहाँ पे ले आओ ऑब्वियसली फैंस आपका परफॉर्मेंस का एक ग्लिम्स देखना जरूर पसंद करेंगे तो आप एक स्टेप अगर करके दिखा ओके सो दिस इज Hi guys, wish you all a very, very, very happy new year and Merry Christmas. Stay blessed and stay happy. Thank you. I love you all. Thank you. Thank you. You could have. Okay, so celebration has already begun for 2019. Yeah. Aaj sham shandar ho raha hai. Kya kehna chahenge aaj ki sham ke bare mein? Aaj ki sham ke bare mein main start karunga ki nervousness thi, excitement thi because bahut time baad main stage pe gaya. It's been like almost 8 years jab main Shabang Dhawan mein perform karta tha. तो 8 साल बाद स्टेज पे जाना बट स्टेज पे जाने के बाद एक्चुअली सब भूल जाते हैं इट्स लाइक द एनर्जी ऑफ द सेट द को डांसर्स इट्स लाइक सो मच दैट यू कैंट टेक इट लाइक कम्स आउट लाइक दिस सो यस अच्छा था आई गिव माय 100% आई होप ऑडियंस को अच्छा लगे ओके कितनी मेमोरीज रिकलेक्ट की 8 ईयर्स के बाद स्टेज पर जाने की यार एक्चुअली सिर्फ 3 दिन मिले रिहर्सल के लिए वहाँ पे हमें एक महीना डांस करते थे एक ही सॉन्ग पे तो रिकलेक्ट स्टेज पे जाने के बाद ज़्यादा हुआ है बिकॉज हम जब बैक स्टेज खड़े होते हैं तो वो नर्वसनेस वो एक्साइटमेंट वो मतलब कैसे समझाऊँ आपको आई होप यू अंडरस्टैंड सो इट्स लाइक वो याद आ रहा था मुझे Shamak Dhawan और जब मैं थिएटर में परफॉर्म करता था वो ऑफ द स्टेज बैक स्टेज नर्वसनेस वाली तो या दैट वॉज द फीलिंग कौन कौन सी गाने पर डांस करने वाले हैं क्योंकि अगर कॉस्ट्यूम की बात करें तो काफ़ी ढिंचैक वाला कॉस्ट्यूम ढिंचैक वाला लगा आपको बहुत और किस कौन से गाने पर डांस ओके 3 सॉन्ग्स हैं एक तो फर्स्ट बत्ती गुल मीटो चालू का बेबी हार्ड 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 नाचेंगे देन सेकेंड है कमरिया फ्रॉम मित्रो एंड द थर्ड वन इज दिस वन स्त्री का मिलेगी दैट वन ओके तो फैन जरूर आप एक ग्लिम्स देखना चाहेंगे आप जिस गाने पर डांस कर रहे हैं उसकी तो एक दो स्टेप हो जाए उनके लिए एक दो स्टेप तो हमने अभी फैंस के लिए परफॉर्म किया वैसे वहाँ पे ग्लिम्स तो ओके इफ यू से या इससे ज़्यादा अच्छा मैंने स्टेज पे किया था तो प्लीज़ देखने का हाँ ओके 2018 अगर हम वन वर्ड या एक लाइन में डिस्क्राइब करने का के लिए कहेंगे आपको तो क्या होगा टू वर्ड्स आई वुड से ब्यूटीफुल एंड ब्लिसफुल मेनी मोर वर्ड्स बट आपने एक या दो पूछे तो यस ओके 2019 का कोई रेजोल्यूशन आई डोंट बिलीव इन रेजोल्यूशन क्योंकि जो लोग रखते हैं वो तोड़ देते हैं मेरी लाइफ में वैसी रेजोल्यूशन है हाँ मेरी लाइफ में वैसी रेजोल्यूशन है जो मैं फॉलो करता हूँ उन्हीं को फॉलो करना चाहता हूँ ओके कोई स्पेशल प्लान्स क्रिसमस और न्यू ईयर के लिए अगर मेरे को ऑफ मिला तो मैं दिल्ली जाऊंगा फैमिली के पास इट्स बीन लाइक ऑलमोस्ट 1 ईयर कि मैं नहीं गया घर वो आए थे यहाँ पे बट इस बार मैं जाना चाहूँगा ओके न्यू ईयर विश करना चाहेंगे आप अपने श्योर हाँ ज़रूर करना चाहूँगा हैप्पी न्यू ईयर गाइज एंड मेरी क्रिसमस ये टाइम है जब आप अपने फैमिली के साथ स्पेंड कर सकते हैं बिकॉज दे आर द रियल पीपल हु लव यू द मोस्ट एंड यस बी सेफ थैंक यू सो मच थैंक यू मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ जिस तरह से आप मुझे देख सकते हैं जिस तरह से मैं डेक्ड अप हूँ परफॉर्म करने के लिए और मुझे बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है कि मैं एन टी वी का एक हिस्सा हूँ और जैसे ही सब कहते हैं है ख़ास हर अंदाज़ एन टी वी के लिए तो आई थिंक हम सभी लोग अपने कुछ नए अंदाज़ को प्रेजेंट करने वाले हैं आज और ये सब कुछ चीज़ें देख सकते हैं लोग ऑन 29th एंड 30th ऑफ दिसंबर फ्रॉम 7 to 9 PM ओनली ऑन एन टी वी और इस सेलिब्रेशन का नाम है ये न्यू ईयर सेलिब्रेशन है जिसका नाम है शाम शानदार और आई एम रियली हैप्पी टू बी अ पार्ट ऑफ दिस ब्यूटीफुल सेलिब्रेशन और आई रियली होप कि लोग हम सभी से कनेक्ट कर पाएंगे हम सभी के परफॉर्मेंसेस से कनेक्ट कर पाएंगे और आई रियली होप कि सभी का ये साल भी बहुत अच्छा रहे और जो आने वाला साल हो वो बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा रहे okay.
वेल कल ही मेरा नया गाना रिलीज़ हुआ है फ्रॉम द फिल्म ज़ीरो, जिसका नाम है हुस्न परचम, और मुझे बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है कि मैंने कटरीना कैफ के लिए ये गाना गाया है, एंड शी लुक्स अमेजिंगली ब्यूटिफुल। और ऑफ कोर्स शाहरुख सर, थैंक यू सो मच कि आपने मुझे इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी दी, एंड आई एम रियली हैप्पी टू वर्क विद अजय सर एंड अतुल सर, जिन्होंने अगेन गाने का मौका दिया, मुझे बहुत बहुत अच्छा लग रहा है। एंड ऑफ कोर्स आई वुड वांट टू थैंक आनंद सर और इरशाद कमल जी, जिन्होंने ये गाना लिखा है, एंड बॉस्को, जिन्होंने इस गाने को कोरियोग्राफ किया है। सो आई एम रियली हैप्पी टू बी अ पार्ट ऑफ दिस ब्यूटिफुल टीम। और सो आज बेसिकली मैं मेरा जो पहला हिट गाना रह चुका है राम चाहे लीला, उस पर परफॉर्म कर रही हूँ मैं, और आप जैसे कि देख सकते हैं आई एम कम्प्लीटली क्लैडेड, यू नो, बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ मैं, और यही इसी एक्साइटमेंट के साथ मैं और मेरे लव मी इंडिया किड्स रियलिटी शो के कैप्टन्स जितने भी हैं, अनुषा मणि और नवराज हंस जी एंड अभिजीत सावंत, हम सब लोग मिलकर परफॉर्म करने वाले हैं, और भारती सिंह से भी बहुत सारी यू नो कॉन्वर्जेशन और मस्तियाँ होने वाली है। सो रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू इट। ओके, अगर हम कहें 2018 को वन वर्ड में एक्सप्लेन करने के लिए या डिस्क्राइब करने के लिए, तो वो क्या होगा भूमि आपके लिए? हुस्न परचम और ज़ीरो। आई थिंक मेरे लिए अभी फ़िलहाल यही पूरी दुनिया, और आई थिंक 2018 मेरा जो मेरी जितनी भी मेहनत है और जितना भी मैंने काम किया और जो कुछ भी हुआ, आई थिंक उसका समअप जिस तरह से हुआ है वो बहुत ही ब्यूटिफुली हुआ है, एंड आई कांट थैंक एवरीबडी इनफ। और ये ग्रैटिट्यूड वाली जो फील है, मुझे पता नहीं, आई एम रियली फीलिंग हैप्पी एंड ओवरवेल्म्ड, सो थैंक यू सो मच। और सभी का प्यार इसी तरह से मुझे मिलता रहे और ब्लेसिंग्स भी इसी तरह से मिलती रहे, एंड आई रियली होप कि मैं आपके सभी के एक्सपेक्टेशंस पर खरी उतर पाऊँ और एक बार। ओके, 2019 के लिए एनी रेजोल्यूशन? गाते रहो और अच्छा गाओ। आई थिंक 2019 में मुझे हर साल ये क्वेश्चन पूछा जाता है जब भी मेरी किसी से बात होती है कि अगले साल का, नेक्स्ट ईयर का रेजोल्यूशन क्या है। सो आई थिंक मैं इतना चाहती हूँ कि न्यू ईयर रेजोल्यूशन के लिए मैं कुछ कोई चीज़ डिसाइड करके ना रखूँ, क्योंकि हो सकता है शायद मेरे डिसाइड करने से भी मेरे डिसाइड करने के बियॉन्ड कोई चीज़ आ जाए मेरे पास, और बस मैं सिर्फ मेहनत करना चाहती हूँ, और आई जस्ट वांट टू कीप सिंगिंग एंड टच पीपल्स हार्ट विद माय सिंगिंग। ओके भूमि, ऑब्वियसली आपके फैंस जो है वो एक ग्लिम्स तो देखना ही चाहेंगे आज की शाम के परफॉर्मेंस के, तो एक आध स्टेप हो जाए आपकी तरफ से। ओह ग्रेट, राम चाहे लीला, चाहे लीला चाहे राम, इन दोनों के लव में दुनिया का क्या काम। Very so good, this is going to be like my step. Okay, thank you. Fans ko New Year or Christmas wish kar dete. I am wishing you all a very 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 happy New Year, and aur ek bar bolu main. Guys, this is me, Bhumi Trivedi, wishing you all a Merry Christmas, Happy Christmas, and a great new year ahead. Aap sabhi ka saal bahut bahut acha rahe, aur aap sabhi khush rahe, tarakkiyan kare, aur bas isi tarah se hanste rahiye, muskurate rahiye, aur just spread love. Thank you so much. God bless you all. Happy New Year. Thank you. So it's already a celebration, Anusha, शानदार शाम शानदार जो है, तो क्या कहना चाहेंगे आज की शाम के बारे में? बहुत ही एक्साइटेड हूँ, इतने सारे आर्टिस्ट्स एक साथ आए हैं अंडर वन रूफ टू सेलिब्रेट दिस इवनिंग विद एन टी वी, तो बहुत एक्साइटेड हैं, और हम लव मी इंडिया जो शो आता है एन टी वी पर, उसकी एक उसका एक अमेजिंग परफॉर्मेंस है, सारे कैप्टन्स हम लोग जो परफॉर्म कर रहे हैं, तो बहुत एक्साइटेड हूँ आज के लिए। ओके, आज की शाम के पर कौन से गाने पर परफॉर्मेंस करने वाली हैं आप? वो तो नहीं बताऊँगी मैं कौन से गाने हैं, वो आपको देखना पड़ेगा, मैं वो सस्पेंस नहीं खोलूँगी, लेकिन डेफिनेटली देखें, क्योंकि बहुत एक खूबसूरत शाम होने वाली है और बहुत धमाल होने वाला है। ओके, लवमी इंडिया जो है वो
एंड पर है और जी, काफी थोड़े दिन बचे हैं, क्या लगता है कौन जीतेगा, आप किसे सपोर्ट कर रहे हैं? सपोर्ट तो वैसे मेरे जोन से अभी सिर्फ एक ही कंटेस्टेंट बचा है, तो ऑब्वियसली मैं उसके लिए मेरा फुल सपोर्ट है, यू नो आई रियली वांट गुरु हेगड़े टू विन. लेकिन मैं ये भी कहूँगी कि सारे बच्चे बहुत टैलेंटेड हैं और बहुत अच्छा गा रहे हैं, एंड यू नो द काइंड ऑफ टैलेंट वी फाउंड दिस ईयर फॉर लव मी इंडियाज फर्स्ट एवर सीजन इज इनक्रेडिबल. ओके, कमिंग टुवर्ड्स द ईयर एंड, अगर वन वर्ड में इस ईयर को डिस्क्राइब करना चाहेंगे तो क्या होगा? ग्रेटिफाइंग एंड ब्यूटीफुल. या ओके, और एनी न्यू ईयर रिजोल्यूशन फॉर 2019? यस, अ कपल ऑफ देम. सबसे पहले तो आई थिंक मैंने पहले भी कहा था कि आई बीन वांटिंग टू लर्न डांस प्रोफेशनली, तो होपफुली 2019 में कर पाऊँ. दूसरी बात, म्यूज़िक के लिए आई वांट टू डेडिकेट मोर टाइम देन व्हाट आई डिड दिस ईयर, तो वो भी. और मेरा एक फ़नी रेजोल्यूशन था 2018 में जो मैंने पूरे साल निभाया कि मैं नेल पॉलिश नहीं लगाऊंगी, और मैंने पूरे साल उसको निभाया है, तो आई थिंक मैं 2019 में भी इसको कैरी फॉरवर्ड करना चाहती हूँ. आई थिंक क्रिसमस तो इज़ लाइक अ ग्रेट टाइम ऑफ द ईयर जहाँ पे सारे फ्रेंड्स मिलते हैं, क्रिसमस पार्टीज़ होती है, एंड इट्स अ ग्रेट वे टू कनेक्ट विथ यू नो फ्रेंड्स एंड फैमिली एंड एवरी थिंग, तो बहुत एक्साइटेड हूँ उसके लिए. एंड न्यू ईयर होपफुली विल बी ऑन स्टेज. न्यू ईयर में मोस्टली मैं म्यूज़िक करती हूँ, परफॉर्म करती हूँ, तो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू दैट. ओके, फैंस को एक बार फॉर न्यू ईयर और क्रिसमस विश करें. ओके, फ्रॉम ओके ओके. Hi, this is Anusha Mani. Wish you a very Merry Christmas and a very Happy New Year. Thank you so much. Thank you. अपना शानदार परफॉर्मेंस एक स्टेप करके बता दीजिए. नहीं, वो आप स्टेज पे देखो, पर हाँ ये कर सकती हूँ. मेरे हाथों में नौ चूड़ियाँ हैं. ओके, सो सेलिब्रेशन इज ऑलरेडी बिगिन. यस, जो है शाम शानदार का फंक्शन चालू है, तो क्या कहना चाहेंगे आज की शाम के बारे में? आज की शाम तो बहुत ही सुंदर, खूबसूरत और बहुत जगमगाहट भरी, और इतने अच्छे अच्छे परफॉर्मेंसेज हैं. जितने भी मैंने लिस्ट ऑफ परफॉर्मेंसेज देखे हैं, तो देख देख के, सुन सुन के मुझे भी थोड़ी नर्वसनेस हो रही है कि मैं अपना परफॉर्मेंस बहुत अच्छे से कर पाऊँ. तो बहुत एक्साइटमेंट है, और 2019 आ रहा है, लोगों के लिए ढेर सारी नई उम्मीदें और नई आशाएँ लेकर. तो आई होपफुली कि हम उनकी ये 30 और 31 की शाम को बहुत रंगीन बनाएंगे. एन टी वी परिवार वो काफ़ी अलग हटके है, 90s का थीम रखा गया है. yeah. तो कौन से गाने पर परफॉर्म कर रहे हैं उसके बारे में? मेरे चार गाने हैं जिसमें मेरे हाथों में नौ चूड़ियाँ हैं, मोरनी बागामा और काटे नहीं कटते हैं तेरे मेरे होठों पे. ये चार गाने हैं, और थोड़ा अलग अलग अंदाज में है. पहला ट्रेडिशनल है, उसके बाद थोड़ा सेंशियस है, तो looking forward for the wonderful performance. Okay, new year plans बता दीजिए और new year wish कर दीजिए. new year plans कुछ नहीं है, बस हर साल खैर कैलेंडर पे तारीखें बदलती हैं, दिन तो वही होता है. अपने आप से जो कमिटमेंट हम करते हैं उस पर स्टिक रहना ज़रूरी है, तो वो मैं कोशिश करूँगी. और सभी लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं और बधाई दूंगी कि आने वाला साल आप सभी के जीवन में ढेर सारी खुशियां लेकर आए. थैंक यू.
एक्चुअली हाँ, रिहर्सल्स भी की हैं काफ़ी, क्योंकि 90s के गाने हैं, 90s का पूरा लुक है और फील पूरा 90s का है, और तैयारी भी काफ़ी की है. बट जेन्युइनली मुझे बहुत मज़ा आ रहा है करने में, बिकॉज मुझे ऐसा लगता है कि बचपन से ही ना यही सारे गानों पे नाचती आई हूँ, एंड फाइनली अब परफॉर्म कर रही हूँ, बिकॉज बहुत ज़्यादा मौका नहीं मिला ऐसे गानों पे परफॉर्म करने का. या तो ऋत्विक के साथ रोमांटिक गाने मिलते हैं, नहीं तो फिर यू नो फुल धार्मिक गाने, गणपति. तो फाइनली अभी जो मैं हूँ वो परफॉर्म करने वाली हूँ, तो बहुत मज़ा आ रहा है. बहुत अच्छा लग रहा है यार, ऐसा कुछ भी नहीं है जो आप सोच रहे हो कि मैं मिस कर रही हूँ ऋत्विक को. अच्छा लग रहा है, मतलब उसके साथ भी अच्छा लगता है, बट अभी क्या है ना कि एक दूसरे की इतनी आदत हो गई है और रिलेशनशिप में एक टाइम के बाद एक दूसरे को बहुत फॉर ग्रांटेड लेने लग जाते हैं, तो झगड़े बहुत करते हैं हम अब. बट तभी भी मज़े आते हैं और हम वेट करते हैं कि आप हमारा साथ में कब हो, बट अकेले भी बहुत मज़े आ रहे हैं. फुल 90s जैसे कि मैंने बताया, तो ये सात समंदर पार और दीदार दे, और जो फर्स्ट गाना है मुझे वो हमेशा मैं भूल जाती हूँ, बट हाँ 90s वाला जोन है. ओके, न्यू ईयर है, इसी तरह की शानदार पार्टी भी है, तो क्या कुछ करना चाहेंगी, कितना एंजॉयमेंट आपके लिए रहने वाला है इस बार का? इस बार का न्यू ईयर ना थोड़ा अलग रहने वाला है, एक्चुअली बहुत अलग रहने वाला है, क्योंकि पता नहीं आई थिंक मुझे याद भी नहीं होगा कितना टाइम हो गया है कि मैंने मुंबई में न्यू ईयर नहीं मनाया, एंड फिलहाल इस बार मैं मुंबई में ही न्यू ईयर मनाने वाली हूँ, क्योंकि मेरा शूट है और कोई भी फ्रेंड्स नहीं रहने वाले, सब जाने वाले हैं हॉलीडे पे, और मैं रह जाऊँगी इस बार मुंबई में, वर्किंग हॉलीडे मनाऊँगी. तो आई एम ऑल्सो वेटिंग कि यू नो देखते हैं कैसा होता है इस बार का न्यू ईयर, इट्स गोना बी डिफरेंट. सो यार ये साल बहुत अच्छा रहा, आप सोचोगे तो हमेशा ही बोलते हैं कि ये साल बहुत अच्छा रहा, बट फ्रैंकली इस बार मुझे ऐसा लगता है कि दिस ईयर स्पेशली द सेकेंड हाफ ऑफ दिस ईयर हैज़ बीन रियली गुड, एंड आई एम एक्चुअली होपिंग एंड यू नो प्रेइंग कि जिस तरीके का ये सेकेंड हाफ ऑफ द ईयर रहा है ऐसे ही चलता रहे, एंड अगर ऐसे ही रहा तो नेक्स्ट ईयर इज़ गोना बी रॉकिंग. सो थैंकफुल, ग्रेटफुल एंड ग्रैटिट्यूड ऑलवेज. जी हमारे सभी व्यूअर्स को न्यू ईयर की बहुत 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 ढेर सारी शुभकामनाएं, एंड आप लोगों का नया साल बहुत अच्छा हो, और या दैट्स ऑल, हैव अ हैप्पी न्यू ईयर, हैव अ हैप्पी एंड अ प्रॉस्परस न्यू ईयर. Thank you. Done? Yeah. Thank you.